मुबारक हो, आखिरकार तुमने उसे हरा ही दिया। वो लड़का जो तुम्हारे लिए पूरी दुनिया से लड़ने का दम रखता था, आज खुद से हार गया है। एक हंसते खेलते लड़के को तुमने जिंदा लाश बना दिया, उसे यकीन दिला दिया कि वो अब कभी किसी से प्यार नहीं कर पाएगा। पर चलो, इट्स ओके, तुम्हारी खुशी के लिए किसी न किसी को तो उजरना ही था। आज तुम्हारी रातें सुकून से गुजरती है, और उसकी, वो आज भी अंधेरे में बैठकर बस यही सोचता है कि उसने तुमसे मोहब्बत करके क्या गुनाह किया था।